श्री बालाजी ग्रुप बटुक भोजन राधे राधे गौशाला में जोई शकाय छे मित्रों। जय गौ माता, राधे राधे। अमासना दिवसे 25 तारीख 9मो महीनो 2022 ना रोज जोई शकाय छे श्री बालाजी ग्रुपना तरफथी बटुक भोजन बाळकोने प्रसाद रूपे आपेल छे। जोई शकाय छे इडली संभारनो आजे प्रसादी छे। राधे राधे, जय श्री कृष्ण मित्रों।